हे दोस्तों, बहुत लोगों को प्रॉब्लम हो रही है क्रैक्स ऐप के नोटिफिकेशन साउंड के बारे में। तो आप सिंपली इसको ऐसे पकड़ के ऐप इन्फो में जाकर आप यहाँ से इसका नोटिफिकेशन ही बंद कर सकते हैं। ठीक है, तो इससे कोई ऐप की नोटिफिकेशन ही नहीं आएगी और ना ही साउंड। तो इसके अलावा भी बता देता हूँ कि बहुत सारे लोगों को नोटिफिकेशन तो चाहिए पर साउंड का इशू है। तो यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे एक साउंड का आपको ऑप्शन मिल जाता है कि इसमें आप कस्टम साउंड लगा सकते हैं या आप सिस्टम का साउंड यूज कर सकते हैं। तो जो इसका साउंड है उसमें आप चेंजेस कर सकते हैं इस तरीके से, और जो साउंड है यह आपको यहाँ पे दिखा देगा कि ये साउंड है। आप चाहे तो वाइब्रेशन लगा सकते हैं, रिंगटोन लगा सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो वहाँ यहाँ से आप सिंपली चेंज कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको कोई भी और दिक्कत होगी इस ऐप या किसी ऐप से रिलेटेड तो नीचे कमेंट कर दें, मैं आपको ज़रूर हेल्प करूँगा।